आ रही है माशाल्लाह 150 बकरी है। तो ये रली मिली हैं, राजनपुरी भी हैं और तो राजनपुरी अबलक में भी है, बीतल नस्ल की भी, और सारी रली मिली हैं। ये किसी भी भाई को चाहिए ना हमसे रब्ता करें तो ये आपको बहुत ही मुनासिब प्राइस और जायज़ रेट में आपको दे देंगे। 13,500 के पुछे में आपको ये सारी की सारी लगा देंगे। तकरीबन 150 बकरी है ये देखो माशाल्लाह। अगर कोई भाई आना चाहता है तो हमारे फार्म का विजिट करे। हज़ारों में माशाल्लाह हमारे पास जानवर होते हैं, सैकड़ों में। तो कट हुआ है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत ब्रांड है। अबलग में भी है और बीतल राजनपुरी सारी की सारी हैं। सारी 13,500 में हो जाएंगी। तो अगर मज़ीद कोई भाई भी आना चाहे ना वो कमी पेशी हो जाएगी और भी। ये देखो ना माशाल्लाह सारी की सारी।